ये मरकज़ुल मआरिफ़ इल्म-ओ-फ़न की वो किताब है कि जिसमें अहद नौ के हर सवाल का जवाब है। ये मरकज़ुल मआरिफ़ इल्म-ओ-फ़न की वो किताब है कि जिसमें अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। चूँकि मैं इंग्लिश मीडियम से पढ़ा हूँ तो आई प्रेफर स्पीकिंग इंग्लिश, कम्स नेचुरली टू मी। फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेट यू on completing your with efficiency, well in time, and with some of you all must have gone into distinction as well. Religious scholars in Islam have a very special place, and you must know that you, all of you who are here, have a very special place in Islamic society. Let me take back to when I was a child. It was an English medium municipal school. Municipal schools in Mumbai are run by Bombay Municipal Corporation. It's a free school and only poor children join there. When I say poor, whose mother and father can't afford the education, so they're sent there. I was the lucky one as well and unlucky one as well who landed there. Anyway, the journey began there and I completed my SSC 10th standard from St. Xavier's English School at Powai. It was run by Christian fathers, Christian priests, and they gave me a good grounding in English, speaking English and written English. But after completing my 10th, I was very, very keen that I should become like you, a religious scholar. I don't know, somewhere when I completed my 10th, I felt I must become a hafiz, bare minimum. And I requested my mother that please send me off to a madrasa after 10th. I don't know how many people actually make a choice so late in the life. I chose to do that because I always wanted to be a hafiz. And maybe if I picked up jurisprudence, fiqh, which we call, that'll be a good bet. But unfortunately or fortunately, Allah has the destiny created for all of us. My destiny was not to be in madrasa. I was facing a lot of economic depravity at my place. So I had to get at my feet, make a living for myself and help my family also economically. So my mother said, better you can't go for HIFS, you must go further in your education and start your career as fast as possible. So in that sense, you guys are very lucky. All people who are learned, who have done their HIFS or proceeded to do Alim or Qira, you guys are very lucky because not many people get the chance. Only when you, as we read in Prophet Muhammad's lifetime and his tradition, sallallahu alaihi wasallam, his lifetime and his tradition, that your value, your highest value will be ascertained on the day of judgment. आप उनमें से होंगे जिसके अंदर इंशाल्लाह आज के साए में। अब इतना बड़ा दर्जा देने के बाद, once you have been bestowed such a big status in Islam and in Allah's eyes, it will be a catastrophic failure if you lead a life which is confined to the limited understanding of Quran or Sharia or Rasulullah's zindagi, sallallahu alaihi wasallam's zindagi, which is to say that I know this and I must, meko pata hai aur main ruk jata, meko samajh mein aa raha hai. But the role on you is far more complex. It's not as simple as you understand. Bolna bahut aasan hai, English ka ek word hai, abhi main aapko char word batata hu. Char word ka ek word hai life, L-I-F-E. If you think what we are doing is life, if you think somebody is studying there, that's life. If you think somebody is doing something is life, somebody is running a business. But under the constitution of this country, there is a word called life under the constitution, I'll come to that. People who understood jurisprudence and who understood fiqh or who understood the constitution gave lots of meaning, different meaning. The Supreme Court of this country said life means clean air, hawa saaf honi chahiye, uska matlab life, right to life. Then some Supreme Court judges said right to life means right to have your food, healthy food. आप देखिए कितने अलग अलग मीनिंग लाइफ को दे रहे हैं। उसी तरह आप लोगों के ऊपर अल्लाह ने खास जिम्मेदारी, आपके दर्जात भी बुलंद हुए हिफ्ज करने के बाद, तो आप लोगों में एक स्पेशल ड्यूटी असर्टिंग कर दिया था। और जो फिका पड़ा हुआ है, चाहे वो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन हो, इंडिया का जूरिसप्रूडेंस हो, पाकिस्तान का जूरिसप्रूडेंस हो, अमेरिकन जूरिसप्रूडेंस हो या यूरोपियन यूनियन का जूरिसप्रूडेंस हो, जो जो लोग कानून को इस तरह समझते हैं जैसे समझा जाना चाहिए,
जिसका इंटरप्रिटेशन और उसकी समझ उतनी देते हैं कि आम आदमी रोड पे बोले ये सब लाइफ है। जैसे आप देखे होंगे रेडी वाले बाग, तो सुप्रीम कोर्ट बोलता है इनके मैटर गए हैं, जो जो बाहर धंधा लगाते हैं रोड पे, बॉम्बे के हॉकर्स बोलते हैं, यहाँ दिल्ली में रेडी बोलते हैं, हॉकर्स लोग का मैटर सुप्रीम कोर्ट गया था। सुप्रीम कोर्ट ने बोला इनको राइट टू लाइफ है, बट वो लिमिटेड है, ये सब जगह नहीं बैठ सकते, इनके लिए जगह मुकर्रर की जाए, बीएमसी उसको मार्क करे, उनको आइडेंटिफाई करे, आप समझ रहे। तो एक हॉकर के लिए राइट टू लाइफ क्या होगी, अभी चार वर्ड पे पूरा घुमाव चल रहा है। उसी तरह जो आप लोगों के सामने पेश आ रहा है, तो अभी आपने इंग्लिश लैंग्वेज, यू हैव स्टडीड इंग्लिश लैंग्वेज, बट यू हैव ए स्पेशल कुरानिक लर्निंग अटैच्ड टू इट एंड यू कंप्लीट योर कोर्स इन गोइंग टू प्रैक्टिकल। व्हाट आई विल डू इज आई विल डिवाइड माई लेक्चर, I'll divide it into two, three segments. You know what we'll do is, see, for a good speaker to speak, he should know actually what you're feeling in your head. Ek monologue hona nahi chahiye. I should not be doing a monologue with myself. I must be doing a dialogue with you. So what I will do is to start with, if one of two of y'all can step forward, let's do a little interaction. Then I will open a quote I will speak on to understand actually what is going on. To koi bhi do volunteer aage aa jaye, do aap mein se koi bhi jo baat karna chahenge. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नवाज अशरफ है और मेरी जो तालीम मुकम्मल हुई है वो दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ से हुई है और मैं यहाँ दो साल से डेल कोर्स हासिल कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, माय नेम इज़ मुज़क्किर खान, आई ग्रेजुएटेड फ्रॉम जामिया बैतुल उलूम मालेगाँव। आई वॉज फर्स्ट ईयर, आई स्टडीड जस्ट लास्ट ईयर इन दिस एस्टीम्ड इंस्टीट्यूट एंड करंटली आई एम फोर्थ ईयर बीएलएस स्टूडेंट प्रिज़्वी लॉ कॉलेज। दैट्स इंटरेस्टिंग, फोर्थ ईयर, द फाइव ईयर कोर्स इज ऑन द फोर्थ, इफ आई अंडरस्टैंड करेक्टली यू विल बिकम अ लॉयर आफ्टर दिस, इंशाल्लाह। नाउ लेट मी जस्ट गेट अ लिटिल अंडरस्टैंडिंग, फर्स्ट आई आस्क मौलवी नवाज़, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड अबाउट लॉ इन इंडिया, कुछ पता है ये लॉ क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, व्हाट इज दैट रिकॉर्स? ही यूजेस अ वेरी ब्रॉड वर्ड, रिकॉर्स टू लॉ, व्हाट इज दैट रिकॉर्स टू? सो यू गॉट अ लिटिल अंडरस्टैंडिंग ऑफ, इफ आई गिव अ लिटिल एग्जाम्पल, आई टेक माई हैंड एंड गिव यू अ टाइट स्लैप, व्हाट विल यू डू? दीज आर माइनर एग्जाम्पल, आई गिव यू वन मोर एग्जाम्पल। आई गिव 1000 rupees to Maulvi Nawaz. He says, I will return to you after a month. He does not give the money. What should I do? What can I do? Generally, people don't understand the basics of how the law functions in this country. You, as a citizen of this country, must know that much law and that much constitution so that you are not violated either by a citizen or an agency of this country. No policeman should harass you. You know, most of the time, policemen file false cases at times or harass you because they know you know no law. They know, the moment a policeman knows you know a law, his harassment may not stop, but it will go very slow. You'll be on alert that if I make a mistake, this man understands law and he will do it. So first of all, let me give you a brief contours of the Constitution of India. Aayeen. देश का आईन जिसको बोलते हैं। दिस कॉन्स्टिट्यूशन इज डिवाइडेड इनटू मेनी पार्ट्स एंड मेनी आर्टिकल्स, जैसे सेक्शंस होते हैं जैसे आर्टिकल वहाँ होते हैं। इट गोज अप टू राइट अप टू 395-396। ये कॉन्स्टिट्यूशन बना 1950 में। ये कॉन्स्टिट्यूशन बनने की दो इम्पोर्टेंट डेट हुए, एक है 26 नवंबर और एक है 26 जनवरी। 26 नवंबर को अडॉप्ट हुआ ऑफिशियली, 26 जनवरी को उसको मोशन में पुट किया, इसलिए 26 नवंबर को लॉ डे करके सेलिब्रेट। ये कॉन्स्टिट्यूशन में दो तीन पार्ट जो इम्पोर्टेंट मैं आपको बताऊँ, देर आर सम पार्ट्स विच इज कॉल्ड पार्ट 4 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, पार्ट 3, पार्ट 4, पार्ट 4A। दीज आर अबाउट योर राइट्स। कुछ चीज़ें जो हैं, आप जब पैदा होते हैं, वो जब अल्लाह आपको पैदा करता है दुनिया में, कुछ राइट्स उसके साथ पैदा होते हैं। उसको ना कोई कॉन्स्टिट्यूशन देता है ना छीन सकता है, उसके साथ आप पैदा हुए। आपका इंसान होना कुछ चीज़ें आपके ऊपर डाल देता है जो ना दूसरे आदमी, ना ये गवर्नमेंट की अथॉरिटी, ना पुलिस, ना लेजिस्लेचर कोई वायलेट कर सकता है। और कुछ राइट्स जो है बींग एन इंडियन सिटीजन आपको दिए जाते हैं, उसके अलावा यू आर इंडिया, you are Indian citizen, so we Indian think widely of democracy, so you get those rights. So some rights you are born with, say for example,
खुली साफ हवा, ये आपका राइट बाय बर्थ है। आप जब पैदा हुए हर इंसान को साफ सुथरी हवा मिलनी चाहिए। तो कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ राइट्स से आप पैदा हुए जो अल्लाह ने आपको जब पैदा किया, और कुछ राइट्स से ये आईन ने दिया। इसके अलावा आपके खाली राइट्स नहीं हैं, आप ये नहीं बोल सकते मेरे को ये दो, ये देश मेरे को ये देना चाहिए। कुछ आपको भी देना पड़ता है देश को। यू हैव टू गिव व्हाट वी कॉल कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटीज, ओके। एंड दिस वाज अंडरस्टूड लॉन्ग बैक बाय द जजेस, एंड दिस बाय व्हाट वी कॉल इन लॉयर्स टर्म 44th अमेंडमेंट। वी गॉट व्हाट वी कॉल एज 44th अमेंडमेंट, आर्टिकल 51। आर्टिकल 51 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन सेड, जैसे मदर नेचर, साफ सफाई, दूसरे प्रजाति को हार्म नहीं करना, दूसरे स्पीशीज को तकलीफ नहीं देना, कुत्ता बिल्ली को नहीं तकलीफ देना। आपने हदीस में पढ़ा था, रसूलुल्लाह की जिंदगी में ये सब दिखाया गया है, सहाबा ने इसको फॉलो किया, ये कॉन्स्टिट्यूशन इसको रीइंफोर्स कर रहा है। आप कोई जानवर को ना हक मार नहीं सकते। सो यू विल हैव टू अंडरस्टैंड कुछ राइट्स आपको ये आईन ने दिए, कुछ ड्यूटी भी आपको दी। उसके अलावा कुछ ड्यूटीज जो है गवर्नमेंट पे भी लगा दिए। ये इंडिया का जो पूरा ढांचा है, लीगल ढांचा, ये तीन पार्ट में डिवाइडेड है, वो पहले आप समझे। एक है जजेस जुडिशरी जिसको बोलते हैं, उसमें जैसे हमारे साथियों ने बताया, एक है सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, आई विल कम टू दैट, ताकि आप एज ए सिटीजन किससे डील करें। एक तो लार्जर पिक्चर जानना, और एक अब तकलीफ होगी करे क्या। तो एक तो जुडिशरी है, दूसरा लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर मतलब पार्लियामेंट इंडिया का और स्टेट लेजिस्लेचर्स। कुछ हद तक डीएमसी में भी लेजिस्लेचर होता है, कानून बनाते हैं वो भी, कुछ जैसे गाइडलाइंस निकाल दिए या थूकेंगे तो 6000 फाइन, डीएमसी का कानून है। अब वो एक्चुअल में कानून नहीं है, बट वो लेजिस्लेचर चूंकि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, वो कानून आपके लिए बनाते हैं। तो आपके हो गए पार्लियामेंट, स्टेट लेजिस्लेचर और लोकल लेजिस्लेचर्स, वो हैव गॉट लिमिटेड पावर्स। ये दो विंग हो गई। तीसरी विंग जो है, जो ये देश की तीसरी विंग है, वो जिसकी वजह से सबको ट्रबल चल रहा है, बड़ा मुश्किल, कोर्ट में पूरे कोर्ट्स क्लॉक्ड है उनकी वजह से, वो है एग्जीक्यूटिव। आपने कभी नहीं सुना होगा कि पार्लियामेंट के स्पीकर गए सुप्रीम कोर्ट, इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस को उनको पकड़ के लाना पड़ता है। बट वो जो स्पीकर है, जो पार्लियामेंटेरियन है, वो ज़्यादा कोर्ट जाते नहीं, आपको कोर्ट में केसेस कम मिलेंगे। ये एग्जीक्यूटिव कौन है? जितने IAS ऑफिसर्स, कलेक्टर्स, कमिश्नर्स, सेक्रेटरीज, पुलिस स्टेशन, तहसीलदार, तलाटी, आप लोगों का जो ऑफिसियल एरिया से है, रूरल सेक्टर से है, आपको बराबर पता है वो तलाटी क्या करता है लैंड रिकॉर्ड में, वो तहसीलदार क्या करता है, वो डिप्टी कलेक्टर क्या करता है, वो कलेक्टर। तो ये तो पूरा एक ब्रॉड पिक्चर है। तीन विंग है हमारी गवर्नमेंट की, और ये तीनों विंग जो है, और जो प्राइम मिनिस्टर है वो उसके हेड है एक विंग के, एग्जीक्यूटिव के, और प्रेसिडेंट जो है वो टिटुलर हेड है। ये सब चीजें, दीज आर ऑल अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ दिस इंडिया। नो प्राइम मिनिस्टर, नो मिनिस्टर, नो पुलिस स्टेशन इंचार्ज, नो सीनियर PI, नो डेप्यूटी कमिश्नर, नो कलेक्टर कैन एक्ट विदाउट द अंडरस्टैंडिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। बट हम लोगों को दिखाई कुछ और देता है, वो बोलते पुलिस बेचारे गरीब था, पकड़ के ले गए। सब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर काम करते हैं। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट लॉ आता है, ये कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा हो गया, एक तो आपको राइट्स हमने बता दिए, जैसे मैं यहाँ माइक लेके बात कर रहा हूँ, अगर कोई पुलिस स्टेशन वाला यहाँ आ जाए और बोले साहब रोक दो आप नहीं बात कर सकते, तो मैं उसको पूछूंगा कोई आपके पास कोई कोर्ट का ऑर्डर है, आप की रोक सकते, हाँ भड़काऊ बयान कर रहे हैं आप, राइट्स की बातें कर रहे हैं, झगड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो पुलिस वाले को लॉ एंड ऑर्डर के तहत वो CRPC में एक्ट करेगा, या तो प्रोहिबिटरी करेगा, या मेरे को डिटेन करेगा, या पुलिस स्टेशन ले जाएगा। नॉर्मल जो हमारी बातें हो रही हैं, हम देश के बारे में बातें कर रहे हैं, एक अच्छा नागरिक कैसे बने, हाउ डू वी बिकम ए गुड सिटीजन, वी नो कुरान वेरी वेल, बट नाउ वी शुड नो द लॉ ऑफ दिस कंट्री। तो ये अच्छी बातें हैं। अब वो आके मेरे को रोक दें, तो आई विल हैव टू टेल हिम, यू गो अवे मिस्टर पुलिस इंस्पेक्टर, यू हैव नो राइट टू इंटरफेयर इन दिस मीटिंग, इधर यू गेट अ कोर्ट ऑर्डर टू स्टॉप मी। तो ये आपका हो गया ऊपर ऊपर का। अभी ये जो पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्टर, ये लॉ बनाते जाते हैं। लॉ बनाने की एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, वो टाइम भी नहीं है और मौका भी नहीं है आपको बताने का, बट इतना समझिए वो लॉ बनाते हैं। वो लॉ किस तरह के बनाते हैं, उनका भी पावर कॉन्स्टिट्यूशन में लिस्टेड लिमिटेड है। उसको बोलते हैं छोटी सी एक वर्ड में लिस्ट वन। क्या बोलते हैं? लिस्ट वन, शेड्यूल 7 लिस्ट वन।
वो पावर है पार्लियामेंट को पावर बनाने की। फिर जो ये महाराष्ट्र का लेजिस्लेचर है, आसाम का है, यूपी का है, इनको भी पावर है लॉ, वो बोलते हैं लिस्ट टू, उनके पावर लिखे। जैसे आपको बताऊँ एग्रीकल्चर, अभी खेती बाड़ी पर कौन लॉ बनाए, कि इंडिया का पार्लियामेंट बनाए या यहाँ का बनाए, वो लिस्ट वन और लिस्ट टू में एंट्रीज रहती, क्या रहती, तो एंट्री चेक करना पड़ता है कि ये कौन सी एंट्री में है। जैसे मैं आपको बताऊँ, मैं एक मैटर में हाईकोर्ट में अपेयर हुआ, सर्विस टैक्स लगाया गवर्नमेंट ने, सर्विस टैक्स आपने सुना होगा जो जीएसटी में रिटर्न होगा, तो वो कई लोगों ने हाईकोर्ट में चैलेंज की, सर्विस टैक्स का पावर ही नहीं है गवर्नमेंट को लगाने, ये फाइनेंस मिनिस्ट्री को ये निकालना चाहिए। तो हम लॉयर्स उस पर काम शुरू किए, ये है क्या सर्विस टैक्स, सर्विस टैक्स इस पर लगाया, जैसे घर बन रहा है, घर बन रहा है और आपने कुछ डेकोरेशन का काम दिया, वो डेकोरेशन वाले से सर्विस टैक्स गवर्नमेंट चाहती है, आप सर्विस प्रोवाइड कर लें, सर्विस दिवस सर्विस प्रोवाइड, उसको चैलेंज हुआ। अब उसका मेन पावर ढूंढ रहे थे जजेस भी और हम लोग भी, कि कहाँ लिस्टेड है, 1950 में तो कोई सर्विस टैक्स था ही नहीं, अब आया कैसे, कि किस तरह का पावर है, हाउ इज द लेजिस्लेचर और द फाइनेंस मिनिस्ट्री acting on behalf of the parliament in terms of the law, are competent to make these kind of laws which tells you out of every 100 rupee you earn, give back 50 rupees. So we have to search. So we'll list one mein, because it was a parliament power, what we call entry 97 residuary power. Bolo kisi mein nahi hai, ye bacha hua hai residuary isme. Justice Kapadia sitting, he was the chief justice there, he said it is in the residuary power. तो पार्लियामेंट और स्टेट लॉ बन गए, उनके पावर भी डिफाइन हो गए। उसके बाद जो एग्जीक्यूटिव है, दो टाइप की एग्जीक्यूटिव होती है, एक आपने सुना होगा यूपीएससी, और जैसे एक सुना होगा महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन, यूपीपी उसको बोलते हैं, यहाँ पे मपोसा मराठी में, तो महाराष्ट्र जो स्टेट का नाम है और पब्लिक सर्विस कमीशन, उसमें एग्जाम के थ्रू लोग भर्ती की जाए। जैसे आप बहुत स्मार्ट हो, आप आईएएस का एग्जाम बैठिए नेशनल लेवल पे, और आप लोगों से, ये लोग फर्स्ट पोजीशन लेते हैं, जैसे उसमें फॉरेन अफेयर्स भी होता है, ये होता है, ये डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे एंट्री करते हैं। जैसे आप बॉम्बे के कलेक्टर से मिलेंगे, तो वो एक आईएएस ऑफिसर है जो 8-10 साल का एक्सपीरियंस है, कहते हैं 8-10 साल से वो है, इसे वो कलेक्टर है, थोड़ा और एक्सपीरियंस हो जाएगा उसका, 5 साल वो कमिश्नर बनेगा उसके ऊपर। हायरार्की कई लोगों को मालूम नहीं, हायरार्की हमारे वहाँ टाइम्स ऑफ इंडिया के न्यूज़पेपर की एक रिपोर्टर थी, वो हायरार्की नहीं समझ में आ रही थी कि रिपोर्टिंग कैसे करें। जैसे हमने बोला अरे थप्पड़ मारा, वो कौन से कोर्ट में मैटर गया, वो मैं कोर्ट का नाम लिख, आई विल एक्सप्लेन टू यू दैट इज वेल। तो आपका पार्लियामेंट हो गया, जुडिशरी हो गई, और लेजिस्लेचर हो गया, और एग्जीक्यूटिव भी हमने आपको बता दिया। ये सब एंट्री आईएएस आईपीएस और लोअर लेवल के भी, कई लोग तलाटी तहसीलदार भी बनते हैं रेवेन्यू मॉडल्स में, उनका भी एग्जाम होता है जो लोअर मार्किंग होती है वहाँ। अब ये तीन जो पिलर है, पार्लियामेंट, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव, ये चला रही है देश को। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है, आप जैसे अभी यहाँ मदरसे में समझो लाइट चाहिए, अब ये इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट यहाँ का बोलता है, अभी तो प्राइवेट हो गया, कि मैं लाइट नहीं दूंगा, मौलवी को क्या कर रहे थे, वो लाइट देता ही नहीं, उसके लीगल रिकॉर्स क्या है। तो इट डिपेंड्स ऑन अंडर विच लॉ दे हैव बीन मेड एंड अकॉर्डिंगली। अभी जहाँ सब थप्पड़ की बात बताई, एक थप्पड़ मारा जो अभी, ये पूरे विंग हो गए, अभी उसमें एक विंग मैंने आपको बताया पुलिस फोर्स भी है। पुलिस फोर्स का मैं आपको थोड़ा हैरानी बता दूं, क्योंकि कई लोगों का पुलिस से मुठभेड़ होता है और उनको पता ही नहीं, किसी से पूछो ये पुलिस ऑफिसर कौन है, आपने सुना होगा थ्री स्टार टू स्टार। अभी उसका हैरानी सुन लीजिए, नोट डाउन कीजिए, ये शायद ही कम लोगों को मालूम है, वकीलों को भी डिफिकल्टी है हाईकोर्ट में समझने के लिए। जो पहला सब में लोअर रैंक जिससे आप मिलते हो उसको बोलते हैं कांस्टेबल। कांस्टेबल भी अलग अलग टाइप के, असिस्टेंट कांस्टेबल है, एडिशनल कांस्टेबल है, वो जितनी ईयर्स उन्होंने डाले। कांस्टेबल के ऊपर जो पहला जो ऑफिसर ग्रेड आता है वो उसको बोलते हैं पीएसआई, पुलिस सब इंस्पेक्टर। कई लॉयर्स को भी नहीं पता है, आपको मैं बता दूँ, जर्नलिस्ट जो लीगल रिपोर्टिंग करते पता है, मैंने कई क्लास ली है इसके बारे में लोगों को बताया। पीएसआई के ऊपर होता है एपीआई, असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर, पहले सब आया फिर एपीआई, एपीआई के ऊपर होता है पीआई, पुलिस इंस्पेक्टर। ये स्टार से नहीं, उनको डिफाइन होता है, उनकी डेजिग्नेशन है उसके, ये जो नाम पढ़ेंगे ना तो वहाँ पे आपको नाम के साथ वो अपना डेजिग्नेशन लिखता है। पीआई के ऊपर जैसे बॉम्बे जैसे एरिया में हो, जो मेट्रो एरियाज, मेट्रो मेट्रोपॉलिटन एरियाज हैं, तो सीनियर इंस्पेक्टर हेड करता है। ये जो मदरसा है ओशीवाला पुलिस स्टेशन के अंदर आता है, इट इज़ हेडेड बाय सीनियर इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस ओशीवाला पुलिस स्टेशन। हर पुलिस स्टेशन में एक सीनियर पीआई होता है।
फिर पुलिस स्टेशन में आप जब जाएंगे तो वहाँ पे तीन चार टाइप के और ऑफिसर रहते हैं। आपने कहीं सुना होगा मेरा पासपोर्ट अटक गया, मैं करूँ क्या, किससे पूछूँ, पासपोर्ट का क्लियरेंस है। तो आप जब पुलिस स्टेशन को बराबर समझेंगे तो आपको आइडिया होगा कहाँ जाना है। पुलिस स्टेशन में चार टाइप के PI होते हैं, सीनियर PI के नीचे। PI क्राइम, क्राइम मतलब हाथ आप आई लाफा मारा तो किधर जाने का, PI क्राइम के लाफा मारा तो क्रिमिनल एक्टिविटी, PI क्राइम इंचार्ज। तो PI क्राइम होता है पुलिस स्टेशन में। वहीं पे एक और डेजिग्नेटेड ऑफिसर होता है PILNO, लॉ एंड ऑर्डर। जैसे कहीं भीड़ का इकट्ठा हो गई, कहीं 50, लॉ एंड ऑर्डर का अलग काम होता है। उसके बाद एक PI होता है एडमिन। आपकी पासपोर्ट की क्वेरी उसी के पास रहती है, एडमिन वाले, उसकी पूरी चेन है। आप पासपोर्ट के जाते हो, क्या करते हैं पुलिस स्टेशन में, एंटर करते हैं, कोई भी PI बैठा, साहब मेरे को पासपोर्ट का क्लियरेंस मिला, वो पुलिस वाला भी बोलता है ना समझ, इसको अक्कल ही नहीं, मेरे से पूछ रहा है, जाना चाहिए PI एडमिन के पास, बोलता है कल आना, क्या बोलता है, फिर आते फिर धक्के, तीसरे चौथे, ऐसे कई लोगों को हम धक्के खाते हुए देखे, समझ में नहीं आ रहा कि पुलिस में किससे के पास जाए। तो PI एडमिन। उसके अलावा एक PR होता है, पब्लिक रिलेशन, जो मीडिया को हैंडल करता है। पुलिस स्टेशन में कोई सेंसेशन केस हो गया, कोई आ रहे हैं जैसे आपके बारे में कुछ PR, जैसे ओशिवारा पुलिस स्टेशन को मालूम पड़े कि कुछ प्रिवेंटिव पुलिसिंग बोलते हैं, प्रिवेंटिव पुलिसिंग मतलब पुलिस स्टेशन आने से पहले कुछ प्रिवेंटिव एक्शन लो। चार टाइप के PI, उसके ऊपर सीनियर PI। सीनियर PI के ऊपर बॉम्बे सिटी में और जहाँ पे अभी आसाम में भी आप जाएंगे या UP में जाएंगे, लखनऊ इलाहाबाद, वहाँ पे सब कमिश्नरेट होते हैं। क्या होते हैं? कमिश्नरेट। और गांवों में रेंज होते हैं। क्या होते हैं? याद रखिए दोनों का फर्क, रेंज और कमिश्नरेट। कमिश्नरेट की हायरार्की बता दूं सीनियर PI के ऊपर। DCP, डेप्यूटी कमिश्नर ऑफ पुलिस, वो फर्स्ट IPS ऑफिसर होता है। वो DCP के ऊपर, जैसे यहाँ Zone 8 है, शायद Zone 8, बॉम्बे सिटी Zone 12 या 13 में डिवाइडेड है। हर सिटी को जोन बनाते हैं और एक DCP इंचार्ज बनाते हैं। तो ये Zone 8 के DCP को आप देखेंगे जाकर, आप उनसे मिलेंगे तो वो बोलेगा मैं 8 साल से DCP हूँ, 7-8 साल से, क्योंकि उसका नेक्स्ट प्रमोशन ड्यू है। तो जो 7-8 साल IPS होते हैं वो DCP लेवल पे होते हैं। DCP के ऊपर होता है एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस। एक एडिशनल कमिश्नर में 3 जोन होते हैं DCP के। अभी मैं आपको रिलेट करूंगा, थप्पड़ पे वापस ले जाऊंगा और हायरार्की पे लाऊंगा कि आपको करना क्या है। हाँ, एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस। फिर उसके ऊपर होते हैं जॉइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस। बॉम्बे में जॉइंट कमिश्नर 2-3 टाइप के, जो PI का आपने रैंक देखा ना, जॉइंट कमिश्नर क्राइम, जॉइंट कमिश्नर लॉ एंड ऑर्डर, जॉइंट कमिश्नर एडमिन, 3 जॉइंट कमिश्नर होते हैं वहाँ, PR नहीं होता, 3 जॉइंट कमिश्नर। एडिशनल कमिश्नर कितने जोन हो गए, एक एक जोन के अंदर 3 जोन को मिला के एक एडिशनल कमिश्नर, 3। तो बॉम्बे में अगर 12 जोन है तो 4 एडिशनल कमिश्नर होंगे, उसके ऊपर 3 जॉइंट कमिश्नर और उसके ऊपर कमिश्नर ऑफ पुलिस। और ये हो गया कमिश्नरेट लेवल। और जो डायरेक्टर जनरल लेवल है, जो महाराष्ट्र स्टेट पे, अभी पूरे स्टेट पे है, तो कमिश्नर लेवल भी जा रहा है। उसके बाद यहाँ से रूलर, जैसे यहाँ से दूर समझिए आप कल्याण ले लीजिए, बदलापुर ले लीजिए, आप समझे कर्जत को ले लीजिए। अब कर्जत जो है रूलर सेक्टर में आ गया, बॉम्बे से करीब है पर रूलर सेक्टर में कमिश्नर नहीं है। तो जो वो सीनियर PI होता है उसके ऊपर होते ACP। और यहाँ पे भी एक थोड़ा सा वो कीजिए, DCP के नीचे ACP भी होते हैं। 2 सीनियर PI पे एक ACP होता है, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस। और फिर वहाँ पे होता है फौरन उसके बाद, जैसे यहाँ डिप्टी कमिश्नर होता है, वहाँ SP होते हैं। क्या होते हैं? SP, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। हर डिस्ट्रिक्ट इंडिया की हेडेड बाय सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। 3 डिस्ट्रिक्ट बना के एक रेंज बनता है, रेंज में होता है DIG। क्या होता है? हाँ, 3 DIG पे एक IG होता है, IG रेंज बोलते हैं, इंस्पेक्टर जनरल। और IG रेंज के ऊपर यहाँ से कमिश्नरेट आ गए। ये IG और कमिश्नरेट एक्चुअली एक ही रैंक के होते हैं, बट चूंकि बॉम्बे बहुत इंपॉर्टेंट सिटी है, जो बॉम्बे के कमिश्नर है वो एक्चुअली DGP रैंक के होते हैं, स्पेशल पोस्ट है। बड़ी बड़ी सिटी, दिल्ली के कमिश्नर DGP रैंक के होंगे, कलकत्ता के कमिश्नर DGP, उनको उतने सीनियर लोग चाहिए। फिर वो IG से आप सीधा हेडक्वार्टर्स महाराष्ट्र पुलिस में जाइए, वहाँ पे डिफरेंट आपको एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस मिलेंगे। क्या मिलेंगे? एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, जो कमिश्नर के भी रैंक के होते हैं और DGP रैंक के भी। फिर उसके ऊपर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। यह आपकी पुलिस की हायरार्की होगी। आप बोलेंगे सर ये थप्पड़ मारने से क्या करेंगे, आपने एग्जाम्पल दिया थप्पड़ मारा। जैसे आप पुलिस स्टेशन गए,
और आपको वहाँ कंप्लेन लिखा गई कि अफरोज साहब ने मेरे को थप्पड़ मारा, मौलवी नवाज को जोर से थप्पड़ मारा। वो इंडियन पिनल कोड, अभी नया पिनल कोड तो आ रहा है, उसको टाइम लगेगा, बट जो पुराना इंडियन पिनल कोड है 1973 का, CRPC और वो दोनों मिलाते हैं, थप्पड़ मारना इसको बोलते हैं सिंपल हर्ट। क्या बोलते हैं? सिंपल हर्ट। हर्ट दो टाइप के होते हैं, ग्रीवियस हर्ट और सिंपल हर्ट। सिंपल हर्ट कर दिया तो एक सेक्शन है वहाँ पे, अभी जो भी चल भी रहा है, नया कानून आने के बाद बदलाव थोड़ा आएगा सेक्शन नंबर में, 323। क्या बोलते हैं? मौलवी नवाज पे मैंने एक लाफा मारा, 323 का गुना दाखिल होना चाहिए क्योंकि थप्पड़ पड़ा। आप पुलिस वाला बोलता है तू झूठ बोलता है, कई लोगों को पुलिस वाले से बोलते हैं देखो थप्पड़ मारा ही नहीं तो झूठ बोलता है इधर आके। पुलिस वालों की आदत है उल्टा क्वेश्चनिंग करने की। पुलिस वाले की कोई बुराई नहीं है इसमें, लेट मी टेल यू, पुलिसमैन इन दिस कंट्री आर अंडर ट्रेमेंडस प्रेशर। व्हेन यू सी देम एक्टिंग आर्बिट्रली प्लीज फॉरगिव देम, बिकॉज द पुलिस टू द पब्लिक रेशियो इज वेरी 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 लो। इफ यू कंपेयर इट विद यूरोप एंड अमेरिका, इफ यू हैव on 10,000 people, 10 policemen, in India it will be on 1 million. That's the difference you're looking at. उनकी लाइफ आप चेक करो, कई लोग पुलिस वालों को गालियाँ देते हैं, उनको क्या क्या बोलते हैं, अरे उनको ब्लड प्रेशर, उनको डायबिटीज, उनके घर का हाल नहीं। कॉन्स्टेबल जो है ना बॉम्बे पुलिस के, उनको घर नहीं, झोपड़पट्टियों में रह रहे हैं। अब वो उसका क्या सोल्यूशन वो अलग बात है, बट वेन यू अटैक अ पुलिस मैन यू थिंक ट्वाइस। As a lawyer, I must tell you, I have appeared for the police department, I have appeared for the accused. They are under tremendous pressure. एक तो है, but कुछ लोग dishonest भी होते हैं उसमें, चोर चकारी corruption है, वो कुछ तबका है, but by and large कई लोग pressure में काम करते हैं। जैसे उसके घर पर बच्चा है, अब वो देखता है पुलिस स्टेशन में एक आदमी आया है, वो मेरे जैसे सूट वूट पहन के आया, वो तो बोलते हैं ये बहुत मालदार है, ये मेरे पास काम लेके आया, और मैं तो देखो झोपड़पट्टी में रहता हूँ, मेरे बच्चे के स्कूल का ठिकाना नहीं है, मेरा पेमेंट है 20,000-22,000, मेरे को ड्यूटी 18 घंटे की है। इंसानी हालात उसको कई बार मजबूर करते हैं कुछ करने में, और इसका मतलब नहीं सब पुलिस वाले अच्छे हैं, बहुत खराब भी हैं। तो ये सब टाइप के, बट आप एज ए सिटीजन यू मस्ट गिव द बेनिफिट ऑफ डाउट टू पीपल। रसूलुल्लाह की जिंदगी, अल्लाह रसूल की जिंदगी यही थी कि लोगों को समझना है, लोगों को हम तो समझना ही नहीं चाहते। हम बोलते भाई तुम ही हरामी, तुम ही बदमाश, तुमने ऐसा किया, तुमने ऐसा किया। कभी खुद से पूछो कि मैंने ये देश के लिए क्या किया, कभी मैंने पुलिस स्टेशन को समझा। आज ये बहुत जगह आप ये सुनते हो, कश्मीर में खासकर मेरे कश्मीरी वॉलंटियर्स हैं, बोलते हैं आर्मी हमारे को बड़ा जुल्म कर रही है। एक वॉलंटियर था, बोलता मेरे घर में एक आर्मी वाला घुस गया, मेरे को ऐसा टॉर्चर किया, रोता था। मैंने बोला आप बॉम्बे में आएंगे ना, अगर बॉम्बे पुलिस स्टेशन आप चले गए कोई भी, ओशीवारा में, वर्सोवा में, मेरे वर्सोवा में तो खासकर कोई PI था उधर, उसको बोलते थे सिंगम, उसके नाम वो करता क्या था वो सिंगम। मेरी कई बार उससे मुलाकात हुई, क्योंकि हम झोपड़पट्टियों में काम करते थे, हमारे पे भी बड़े हमले होते हैं, दारू वाले कई बॉटलें लेके मारने आते हैं हमको। तो सिंगम क्या बोलता था, सर आप पीछे तो आते ही ऐसी धुलाई करता था बिना बात किए, बोले इसको मुँह खुलने देना, डंडे लाठी जूते, और वो अकेला मारना शुरू करता था, चारों ओर ज्वाइन हो जाते। अभी आप क्या सोचोगे, अरे वो तो बहुत ज्यादती कर रहा है। वो बोलता है सर ये कोई भाषा ही नहीं समझते, सागर कुटीर हमारे वहाँ स्लम है, वाड़ी है, वहाँ पूछोगे कईयों ने उनकी धुलाई खा चुकी, सब लड़के डरते थे, बोले सिंगम साहब को मत बुला, धुलाई होने लगी। तो अब वो भी IPC के तहत कर रहा है। अभी आपका सिंपल हर्ट का केस, लाफा मारा, अगर उसने टुकरा दिया तो आपके पास क्या सलूशन होना चाहिए, उसके बाद आप क्या करें? ये नहीं रह सकते, लोगों को मालूम नहीं, वकीलों के पीछे हजारों रुपये बर्बाद कर रहे हैं। अरे भाई तुम ही थोड़ा कानून पढ़ लो। मैं तो एज ए लॉयर, लेट मी टेल यू, आई टेल एवरी इंडियन हू आई मीट, नो सो मच लॉ दैट यू लिव पीसफुली ऑन दिस प्लैनेट एंड पीसफुली इन दिस कंट्री, यू नो नथिंग, यू आर वेस्टिंग योर टाइम पिक्चरों में 3-3, 4-4 घंटा, वो क्रिकेट मैच में 14-14 घंटे, T20 चालू होता है तो पता नहीं गांधी जी हमारे अपने चिता में ऐसे ऐसे घूम रहे होंगे देख के कि ये विराट कोहली और रोहित शर्मा और इसके पीछे लगे। और जो असल काम है, जो एज ए सिटीजन यू मस्ट डू और यू मस्ट नो, नोबडी वांट्स टू डू इट। फिर बोलते हैं वकीलों के पास हजारों रुपए, वकील भी बोलते हैं आने दो और क्लाइंट आओ, वकील के लिए भी अच्छा है ना क्लाइंट आओ। छोटी सी बात थी, हम लोग कई बार हाईकोर्ट में छोटी छोटी बात वहीं एडवाइस दे के ख़त्म कर देते हैं, उसको बढ़ाना नहीं चाहिए। और उसके लिए आपको थोड़ा तो कानून जानना है, जैसे अभी थप्पड़ मारा नहीं लिया, एक सिंगम साहब थे उधर, सिंगम साहब ने बोला तू झूठ बोल रहा है, भाग जाओ उधर से। तो आपका फर्स्ट अंडर लॉ सेक्शन 154 IPC में FIR दर्ज होता है। क्या होता है?
FIR. गुना दो टाइप के होते हैं, एक होता है नॉन कॉग्निजिबल और एक कॉग्निजिबल. मैं उसके डिफरेंस में नहीं जाऊंगा, मोटा मोटा आप समझ लीजिए ताकि यहाँ से बाहर निकले तो आपको समझे क्या है. तो FIR में जो गुना संगीन गुना है वो FIR, जो छोटे गुना है मतलब दो साल के नीचे सजा है वो NC, नॉन कॉग्निजिबल. क्या बोलते हैं, आपने सुना होगा NC लिखा दो, NC लिखा दो, दो साल के नीचे जिसकी सजा है वो NC में, और जो बड़े दो साल के ऊपर सब FIR दर्ज होता है. अब उसने लिया नहीं इंस्पेक्टर ने, तो आपको जाना है सीनियर PI के पास. सीनियर PI को लिखित में आपको देना है, ओरली नहीं, राइटिंग में एक स्टेशन डायरी. और CRPC में प्रोसीजर है, अगर वो सीनियर PI भी नहीं सीखे सुने, डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस, और वो भी नहीं सुने तो कमिश्नर, ये चार आयरा की आपके पास ओपन है. हमारे पास कई लोग आते, गया सर आज बुला के बोला कल आओ, तीसरे दिन आओ, दस दिन आओ. अरे भाई आप पहले दिन स्टेप ले लो. जब आप ये तो हो गए इनकी एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप, जो यहाँ पे हम लोग पुलिस मैनुअल बोलते हैं, उसके अलावा जुडिशियल रेमेडी भी है आपके पास. मतलब उस ये चारों भी नहीं सुन रहे, अब क्या करेंगे. मेरे को तो जोर का थप्पड़ पड़ा है, इसको सजा होनी चाहिए. तो कोर्ट में मैजिस्ट्रेट्स होते हैं, क्या होते हैं, अब उसकी भी आयरा की मैं बताऊंगा. जो मैजिस्ट्रेट जिसको हम लोग बोलते हैं JFMC, फर्स्ट क्लास जुडिशियल मैजिस्ट्रेट, आप उनके पास कंप्लेन फाइल कर सकते हैं कि मेरे को थप्पड़ पड़ी, ये कंप्लेन लेने तैयार नहीं. और मैजिस्ट्रेट के पास दो तीन पर्याय रहते हैं, ही हैज 2-3 सॉल्यूशंस वेयर ही कैन एक्ट. ही कैन ऑर्डर द पुलिस टू इन्वेस्टिगेट. क्या कर सकता है पुलिस, चलो 156(3) बोलते हैं हम, या तो खुद इंक्वायरी कर सकता है, या खुद ही आपकी कंप्लेन को कंप्लेन बना के प्रोसेस इशू कर सकता है, और गुनहगार को और पुलिस को बुला सकता है. तो तीनों ऑप्शन उसके पास है, मैजिस्ट्रेट के पास भी तीन ऑप्शन है बराबर आपको प्रोटेक्ट करने के लिए. तो पुलिस नहीं सुने तो ये आपको मैं कोर्ट की हायरार्की बता दूं, चूंकि हम कोर्ट पे टच करें. आपने कई लोगों को बोलते हुए सुना होगा, मैं सिर्फ हर्ड सिविल केस, क्रिमिनल केस, सिविल केस. लोगों को आइडिया नहीं है कि सिविल केस क्रिमिनल केस कहाँ चलते हैं. मैं हाईकोर्ट में हूँ, मेरे को अक्सर लोग पूछते हैं आई एम प्रैक्टिसिंग इन हाईकोर्ट, इनका पहले रिस्पॉन्स होता है क्या करते हैं आप सिविल या क्रिमिनल. फिर मैं ऐसे देखता हूँ, मालूम पड़ता समझ नहीं है, वो कभी आए नहीं. हाईकोर्ट में सिविल क्रिमिनल कॉन्स्टिट्यूशनल सब केसेस चलते हैं. तो कभी हाईकोर्ट के लॉयर को पूछना नहीं तुम क्या है, हाँ उसकी स्पेशलाइजेशन क्या आप पूछ सकते हो कि आप क्या चीज़ में स्पेशलाइज करते हो. अभी मैं आपको लोअर जुडिशरी का आपको सेटअप बताता हूँ. एक होते हैं सिविल कोर्ट्स, क्या बोलते हैं, और एक होते हैं क्रिमिनल कोर्ट्स. अब 1986 के बाद एक और कोर्ट आ गए, कंज्यूमर कोर्ट. जैसे आपने कोई किसी से कोई काम करवाया, उसने सर्विस नहीं दी, आप कंज्यूमर कोर्ट में जा सकते हैं, फैसला जल्दी होता है वहाँ का. तो एक सिविल कोर्ट हो गया, क्रिमिनल और एक कंज्यूमर. सिविल कोर्ट की हायरार्की जो है जज से शुरू होती है, बट उसके डेजिग्नेशन अलग अलग होते हैं. जैसे मैंने बताया ना PSI, API, कई लोगों को पता नहीं जजेस के भी डेजिग्नेशन होते हैं. ऑफकोर्स यू आप उनको वहाँ सिविल कोर्ट में आप बोल सकते हैं योर ऑनर, योर लॉर्डशिप, जो भी बोलना चाहे, बट वो हायरार्की है उनकी सीनियरिटी के हिसाब से. तो पहला जो जज बनता है सिविल साइड पे, जूनियर डिविजन सिविल जज, फिर उसके बाद वो बनता है सीनियर डिविजन कुछ साल के बाद. पावर सेम रहते हैं, ऐसा नहीं कि जूनियर डिवीजन है तो वो नहीं करेगा. हाँ समझे, मैंने दावा, नवाज ने मेरे पर दावा किया, थप्पड़ मारा, थप्पड़ से मेरे को बड़ा जोर का दांत टूट गया और सर दर्द शुरू हो गया, कुछ डैमेज हो गया. नवाज गए सिविल कोर्ट में और बोला मेरे को 10,00,000 रुपया दो, मैं मेरी आधी जिंदगी निकल जाएगी इसको रिपेयर करते हुए. तो वो जूनियर डिवीजन जो है अगर उसका पावर 5,00,000 तक है तो उसको वही केस चाहिए. आप समझ गए, उसकी पावर बराबर जो एज पर लॉ वही है, बट चूंकि उसका एक्सपीरियंस कम है तो उसको कम वाले देते हैं. पावर्स एग्जैक्टली सेम है सब जजेस के. तो वो हो गया जूनियर डिवीजन, सीनियर डिवीजन. फिर बनते हैं जैसे बॉम्बे कमिश्नरेट में असिस्टेंट जज, क्या बनते हैं जज. उसके बाद एडिशनल जज. तो आपने कई बार अगर सेशन कोर्ट के ऑर्डर देखे होंगे, सिटी सिविल कोर्ट जिसको हम बोलते हैं सेशन कोर्ट, तो वहाँ पे लिखा होगा एडिशनल जज. और उसके बाद जो है जज बनते हैं, और फिर वो जो हेडिंग जो हेड होते हैं, जैसे बॉम्बे सिटी में दो सेशन कोर्ट है, एक कांदिवली में है एक फोर्ट में, बॉम्बे सिटी को दो टीम, तो वो हेड करते हैं प्रिंसिपल जज. कई प्रिंसिपल जज और जज सेशन कोर्ट के प्रमोट होकर हाईकोर्ट भी आते हैं. और कई लोग जो ये लोअर जुडिशरी हम बोलते हैं सबॉर्डिनेट जुडिशरी, आपके अभी चीफ जस्टिस चंद्रचूड हैं, वो अक्सर बोलते हैं कि ये जजेस सब में इम्पॉर्टेंट है. उन्होंने जुमला वापराया, ही यूज्ड वन वर्ड व्हिच टेरिफाइज मी एज अ लॉयर एज वेल. He said, judges are scared to give bail. They are scared to give bail.
बिकॉज दे आर वॉरिंग दैट आई विल बी थ्रेटन्ड. सोचो चीफ जस्टिस बोल रहे हैं कि जजेस जो हैं डर रहे हैं बेल देने लोगों को, और इसीलिए बेल के पिटिशन सुप्रीम कोर्ट तक जा रहे हैं. तो प्रिंसिपल जज हो गया, और सिटी सिविल का जो जैसा डायग्राम है वैसे ही क्रिमिनल कोर्ट का डायग्राम है. ये जो मैंने आपको बताया सिविल ज्यूरिसडिक्शन है, जो क्रिमिनल कोर्ट है वो JMFC से शुरू होता है, जुडिशियल फर्स्ट क्लास जुडिशियल मैजिस्ट्रेट. उसके बाद वहाँ पे वो मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट बनते हैं. सिटी में क्या बनता है? मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट बोलते हैं, MM. आप यहाँ सिटी कोर्ट में जाओगे तो देखोगे MM कोर्ट 1, MM कोर्ट 2, उसको MM से बोलते हैं. और उसके ऊपर चीफ मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट, और उसके ऊपर यहाँ पे सेशन कोर्ट. सेशन कोर्ट में वो सेम हायरार्की रहेगी, असिस्टेंट एडिशनल सेशन. तो ये दो सिविल और क्रिमिनल, थप्पड़ मारना दोनों है, सिविल भी है क्रिमिनल भी है. एक एक्शन सिविल और क्रिमिनल बहुत होता, कई लोगों को पता नहीं फाइल करें क्या. तो मौलवी नवाज मेरे अगेंस्ट मैंने थप्पड़ मार दिया, वो एक पुलिस स्टेशन भी जा सकते हैं, नहीं सुना पूरा चेन जा सकते हैं, नहीं सुना JMFC कोर्ट में जा सकते हैं. और यहाँ पे सिविल में वो बोल सकते हैं मेरे को 10 लाख का कॉम्पनसेशन चाहिए, नाहक मेरे पे हाथ पड़ा, मेरे दांत टूटे, मेरा आँख की रोशनी चली गई, जो भी उनके ग्रीवेंसेस है. तो एक एक्शन कभी कभी दोनों होते हैं. और जैसे आर्बिट्रेशन के बारे में मौलवी अतीक ने थोड़ा सा जिक्र किया इंट्रोडक्शन में, कई चीज़ें अभी कुरान इसके बारे में 1400 साल पहले बात की. आर्बिट्रेशन कुरान ने दो प्रिंसिपल कुरान ने बहुत अच्छी तरह बात की, जो यहाँ जुरिस स्टूडेंट्स के हैं, जिसका बहुत बड़ा डीप रूटेड कनेक्शन है, जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस इंडिया में और वर्ल्ड ओवर के जजेस कर रहे हैं. उसको बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस. दाऊद अलैहिस्सलाम के पास किसी ने बोला आके, अल्लाह ने बोला दूसरी साइड सुनो, दाऊद दूसरी साइड सुनो, मतलब कभी भी फैसला देते वक्त दोनों को सुनो. अभी वो नेचुरल जस्टिस को बहुत फार खोल दिया. जैसे तो गवर्नमेंट का काम है एक नोटिस देना, क्यों इलीगल बोलती है, और वो नोटिस का जवाब लेना, मरफकल मारूस को जवाब देना है उनको. अगर वो गवर्नमेंट अथॉरिटी ने नहीं जवाब लिया और तोड़ दिया तो उसको बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस वायलेटेड. हम समझ रहे कि दूसरे की सुनवाई किए बिना उसने ऑर्डर पास करके तोड़ दिया, बुक पे पेपर पे कर दिया. तीसरा जो बहुत ही खतरनाक, जो अपने सिटीजन्स, जो इंडिया के सिटीजन्स को फेस करना पड़ता है, वो एग्जीक्यूटिव, जो सब में ज़्यादा आपकी मुसीबत है. मैं खाली पुलिस के बारे में बात किया, अभी आपको रेवेन्यू में बोलता हूँ. जिसके लैंड है आपके गांवों में, लैंड है सिटी में है, तो यहाँ पे जो लैंड रिकॉर्ड जो है वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट मेंटेन करता है हर जगह पूरे इंडिया में. वो ब्रिटिशर्स का सेटअप सिस्टम है. रेवेन्यू रिकॉर्ड में सब में पहला जो आदमी होता है नीचे का तलाटी, क्या बोलते हैं तलाटी, उसके ऊपर तहसीलदार, उसके ऊपर डिप्टी कलेक्टर, उसके ऊपर कलेक्टर. लैंड के जो भी झगड़े रेवेन्यू के वहाँ चलते हैं, और वहाँ पे कोर्ट्स होते हैं, जैसे मामलातदार कोर्ट है, तहसीलदार कहीं मामलातदार बन के बैठता है. तो ये रेवेन्यू रिकॉर्ड्स हो गए, सिविल क्रिमिनल रेवेन्यू. चौथा कंज्यूमर कोर्ट, जैसे आपने हेडफोन खरीदा, आपको कुरान सुनना था, आपने हेडफोन लाया, आपने 2000 रुपया दिया, नामचीन कंपनी थी, अमेजोन से आपने ऑर्डर किया, अब वो लेती नहीं, आप बोलेंगे करेंगे क्या, आप उसको एक बार फ़ोन करें बोले नहीं नहीं हमने बराबर भेजा. कोई भी टाइप का डिस्प्यूट आपसे अराइज कर ले, उसको कहाँ जाना है, कंज्यूमर कोर्ट, कंज्यूम करो. और वो एक्शन जो है वो क्रिमिनल में भी आता है, 400BC सेक्शन 420, अगर वो सेक्शन नंबर चेंज होगा अभी नया IPC आने से, तो आपको कंज्यूमर कोर्ट में जाना है. ये तो ये इसको बोलते हैं नीचे की सबऑर्डिनेट जुडिशरी. क्या बोलते हैं? सबऑर्डिनेट. अब हायर जुडिशरी में हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट होते हैं. हाई कोर्ट के पास, जैसे बॉम्बे हाई कोर्ट है, उसके पास ओरिजिनल जुडिशडिक्शन है, मतलब डायरेक्ट आप हाई कोर्ट आ सकते हैं. 1 करोड़ से ऊपर का मामला रहा, डायरेक्ट हाई कोर्ट में सूट फाइल कीजिए, क्या कीजिए, नीचे जाने की जरूरत नहीं. हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, वो वैल्यू पे होता है, प्रॉपर्टी के वैल्यू, डिस्प्यूट के वैल्यू. और हाई कोर्ट में ये डिस्प्यूट के अलावा हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को हमारे आईन में बहुत ही स्पेशल पोजीशन है. आपके हर राइट, बोलने के राइट, खाने के राइट, सोने के राइट, आराम से जीने के राइट, कोई तकलीफ नहीं दे, लेट अलोन राइट, प्राइवेसी, ये सबके प्रोटेक्टर ये दो कोर्ट है, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट. कोई भी आपके राइट्स में फिंगरिंग करे और आपको राइट्स को छीनना चाहे, आपको कहाँ जाना है, डायरेक्टली हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट. आप पुलिस स्टेशन नहीं जा सकते, वो क्रिमिनल मैटर है, वो अलग है. आप समझ रहे हैं? जैसे मेरी फैमिली में समझे एक मर्डर हो गया, किसी ने मेरी फैमिली में मर्डर कर, या मेरी फैमिली वाले का मर्डर हो गया, अब
मर्डर तो हो गया, पुलिस इन्वेस्टिगेट ही नहीं कर रही बराबर, वो जो असल है उसको पकड़ नहीं रही। कई बार आपने हमने देखा होगा करप्शन की वजह से, वेस्टेड इंटरेस्ट की वजह से, पहचान की वजह से, तो आप उसको बोल रहे हैं कि ये विटनेस का, हम लोग लॉयर देखते हैं 161 का स्टेटमेंट होता है जो रिकॉर्ड करना होता है, वो जिसका रिकॉर्ड करना है उसको नहीं करता। जैसे आपने आँख से देखा मरते हुए, उसका नहीं जाके कोई बलते का रिकॉर्ड करता है। अभी आप इन्वेस्टिगेशन के टाइम समझिए, आप विक्टिम हैं, मतलब आपके फैमिली में से कोई मर गया, आपको लग रहा है गलत हो रहा है, तो आपको ये जो आपका राइट वायलेट हो रहा है उसे फेयर इन्वेस्टिगेशन, और कौन कर रहा है, कानून को जो पकड़ने वाले वो कर रहे हैं, आपको हाईकोर्ट मूव कर, हाईकोर्ट के जज सिंगल बेंच या डिविजन बेंच जैसा जुडिशियल बोलो ये इन्वेस्टिगेट बराबर नहीं कर रहा, इसको डायरेक्शन दो और इसको बुलाओ हलफनामा दिखा के, लेट हिम फाइल एन एफिडेविट, लेट्स सी व्हाट इन्वेस्टिगेशन। तो जजेस क्या करते हैं, फिर स्टेशन डायरी मंगाते हैं, क्या करते हैं, वो कहाँ जाता है, पुलिस वाले, हर पुलिस वाले को जब पुलिस स्टेशन छोड़ता है डायरी लिखनी पड़ती है, मैं ये इतने बजे निकला क्राइम इन्वेस्टिगेशन के लिए जाता है ना, मैं यहाँ पहुँचा, मैंने ये किया। एक चाचा ने भतीजे पे इल्ज़ाम था, चाचा को धक्का दे दिया 4 माले से, और बड़ा सेंसेशनल केस हुआ, फिल्म एक्टर्स इन्वॉल्व थे, पेपर में आ रहा था, और मैं डिफेंस था उस, मैं वो बच्चे को डिफेंड कर रहा था। आप जैसे मदरसे का बच्चा था 22 साल का, उसको देख के लगता था कि ये बच्चा धक्का देगा क्या, 22 साल का मदरसे का फारिक है, और वो चाचा जो है वो बहुत पैसे वाला था, तो जब वो जब गाड़ी में जा रहे थे, जब धक्का दिया जो पुलिस बोल रही है, वो बच्चा ही उनको ले गया गाड़ी में, और एक आदमी था, और चाचा बोल रहे हैं उस वक्त गाड़ी में, द अंकल वाज टेलिंग हिज ओन नेफ्यू हु द एलिगेशन ऑफ मर्डर वाज कि तेरे को अल्लाह जन्नत दे, तू देख मेरे को जगह के जा रहा है, और वो कौन सुना, वो दूसरा आदमी सुन रहा है। अभी इसने धक्का दिया है, धक्का खाया, वो ये बोलेगा जन्नत दे। अब पुलिस क्या कर रही थी, वो जो आदमी है उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड ही नहीं कर रही जिसने ये किया। पुलिस का काम होता है फेयर ट्रायल, फेयर इन्वेस्टिगेशन, फेयर ट्रायल। अब फेयरनेस डिमांडेड उसका लेके, आप किसी को सजा देने नहीं आए, आप ट्रुथ को निकालने आए बाहर, योर जॉब ऑफ इज टू गेट इट आउट। अब वो ऐसे कर रहा है, एनी वे वो ट्रायल चला और निकला, और वो पुलिस की जो स्टेशन डायरी निकली उसी में वो पकड़ा गया। हमने स्टेशन डायरी प्रोड्यूस की कोर्ट में, तो वो जब बोलता था ना मैं इधर गया ऐसे, वो सब दिख ही नहीं रहा है, और बेल मर्डर केस में नहीं मिलती, 302 जो मर्डर केस से मिलती थी बेल मिलती वहाँ पे, वही ग्राउंड पे के वो आदमी बोल रहा है। जज को समझ में आ गया कि जो जिसने धक्का दिया उसके लिए वो इतना दुआ कर रहा है, बोला अल्लाह देखो जन्नत दे, तुमने मेरे को बचाने के लिए इतनी कोशिश करी, ये बोलते बोलते उसकी जान गई। तो ऐसा होता है। नाउ व्हाट यू विल हैव टू अंडरस्टैंड, जब हायर कोर्ट्स में आप आएंगे और सुप्रीम कोर्ट में, तो एक रेमेडी होती है जिसको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। क्या बोलते हैं, इट्स अ वाइटल पार्ट ऑफ आवर एग्जीक्यूटिव। से फॉर एग्जाम्पल, नरेंद्र मोदी जी डिसाइडेड इन 2014 कि आई विल अपॉइंट जजेस। व्हाट ही डिसाइडेड, all high court and supreme court judges the prime minister and executive gonna be judges. to unhone ek act banaya, uska act ka naam diya NJAC, national judicial commission accountability act. abhi kaun judge ko appoint karta high court supreme court mein, judges by invitation hota hai. ab unhone bola main appoint karunga, to judges ne usko constitutionality pe test kiya ki ye act jo hai ye aain ke mutabik hai ki nahi. NJC act was struck down as unconstitutional. प्राइम मिनिस्टर का पेट प्रोजेक्ट 5 जज की बेंच सुप्रीम कोर्ट ने ध्वस्त कर दिया। नो यू कांट अपॉइंट जजेस, इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, विल अपॉइंट साहब। आप सोचेंगे प्राइम मिनिस्टर का एक्ट को भी मार सकते हैं, जजेस को पावर है। सो ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट हैव अ पावर व्हाट वी कॉल एज जुडिशियल रिव्यू। व्हाट इज इट कॉल्ड, जुडिशियल रिव्यू इज अ इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर एंड माई एग्जिस्टेंस। अगर वो नहीं होता ना, हम सब हम ये हिटलर जैसा तानाशाही हो जाते हैं, क्योंकि एक दूसरे को चेक बैलेंस पर। जजेस का काम है द पार्लियामेंट एंड द एग्जीक्यूटिव स्टे विद इन द पैरामीटर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। वो ठीक है, कभी कभी आप जजेस से एग्री नहीं करोगे, जजेस ने क्यों किया। कई लोग बोलेंगे अयोध्या का जजमेंट गलत है, कई लोग बोलेंगे सही है, कई लोग बोलेंगे ऐसे, वो आपके व्यू पॉइंट पर बोल सकते हो, बट उनका काम है टू प्रोटेक्ट द कॉन्स्टिट्यूशन। तो ये हो गई आपकी हायरार्की। आपको मैंने पुलिस की हायरार्की बता दी, ये नोट डाउन करो, ये कहीं भी लेक्चर में मिलेगा नहीं आपको, ना तो इसके पर लिखित बुक भी है। दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट ओनली पीपल हु हैव वर्क्ड, आई हैव अपीयर्ड फॉर द पुलिस डिपार्टमेंट एंड CBI एंड मल्टीपल टाइम्स, वी अंडरस्टैंड हाउ दे वर्क। तीसरा जो एग्जीक्यूटिव है, जो सबसे ज्यादा आपको ट्रबल दे सकते हैं, रेवेन्यू का मैंने बताया, उसी तरह हर डिपार्टमेंट की चेन होती है। जैसे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, तो वो लोएस्ट लेवल पे जो रेवेन्यू लेवल पे वहाँ ऑफिसर्स होते हैं, एग्रीकल्चर ऑफिसर, उसके सीनियर, उसके सीनियर, और जो हेड करता है पूरा मंत्रालय में एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है जिसके इंचार्ज होते हैं सेक्रेटरी एग्रीकल्चर।
उसी तरह सेक्रेटरी रेवेन्यू, सेक्रेटरी लॉ, व्हाट यू कॉल कॉपरेशन, अलग अलग सेक्रेटरी अर्बन डेवलपमेंट, जैसे यहाँ बॉम्बे में बिल्डिंग बननी चाहिए नहीं करे, म्यूनसिपल कमिश्नर हाईएस्ट है, उसके बाद वहाँ जाता है। तो हर गवर्नमेंट के महकमे को एज पर लॉ काम करना है। जैसे अभी ये स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर को लीगलाइज करना है, और कोई जीआर आ गया, गवर्नमेंट का कोई ऑर्डर आया जिसमें बैठता है, तो वहाँ लिख के आपको अप्लीकेशन देना है, वो फाइल का फाइल मूव होगा। तो ये आपको इसीलिए बताया जा रहा है, आई एम ट्राइंग टू टेल यू ऑल दिस सो दैट यू अंडरस्टैंड व्हाट योर राइट्स आर। अभी आपने राइट्स भी समझ लिया, रेमेडी भी समझ ली। दो साथियों ने बताया कि मैं कोर्ट जाऊँ, लीगल रिकॉर्स वर्ड यूज़ किया, तो मैंने वो भी आपको बता दिया। नाउ आई विल कम टू द थर्ड इम्पॉर्टेंट पार्ट। उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत अलग अलग पार्ट है, जैसे इलेक्शन कमीशन के बारे में है, कॉपरेटिज्म फेडरलिज्म के बारे में है, जैसे बजट कैसे बनता, बहुत बड़ा लेक्चर होगा, मैं घंटों 8 घंटे भी बात करूँगा नहीं खत्म होगा। सो नाउ वी आर रनिंग 15 मिनट्स, सो यू विल हैव टू अंडरस्टैंड दैट यू हैव अ ड्यूटी ऑल्सो, आपकी ड्यूटी भी आपको पूरी करनी। उसमें मैं एक ही ड्यूटी पर स्ट्रेस करूँगा, बाकी ड्यूटी मैं छोड़ देता हूँ, टाइम का तकाजा है। आर्टिकल 51AG, दैट ड्यूटी इज टू प्रोटेक्ट एंड प्रिजर्व एनवायरमेंट। आप कहीं भी दुनिया के कोई भी, इंडिया के कोई भी कोने में हो, आपके लिए ड्यूटी लागू हो जाती है। उसमें वो प्रोटेक्ट एंड प्रिजर्व एनवायरमेंट क्या है, जैसे आप गाँवों में देखते हैं लोगों का झाड़ को जलाना, पत्ते को जलाना, क्या बोलते हैं प्लास्टिक को जलाना, ये सब वायलेशन है उसका, जो आप पे ड्यूटी इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन ने दी प्रोटेक्ट करें। आप जला के किसी को भी कोई चीज़ जलाते हुए देखो तो रोक देना, अनलेस वो खाना बनाने के लिए जला रहा है, जलाने मत दो, प्लास्टिक को खास करते, तो एक ड्यूटी हो गई। दूसरा, झाड़ को ना काटना, जो कोई आकर परमिशन के साथ है, वो अगर आपने काटा तो आप अपने कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी से फिर पर लेक ओशन को गंदा करना, नालियाँ छोड़ना उसमें। दूसरा, इरेस्पॉन्सिबल कंजम्पशन, UN SDG के गोल हैं, जाके इतना इतना प्लास्टिक खरीद के लाना, खा मक्खा, जबकि आपको पता बिना प्लास्टिक के सब सामान मिलता है, तो ये आप अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी तोड़ रहे हैं। आज कानून में हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में लोग ये गुहार लगा रहे हैं, माई लॉर्ड ये पर इतना प्रॉब्लम है, जस्टिस मिल नहीं रहा, क्योंकि हम सब जिम्मेदार हैं। ईच सिटीजन ऑफ दिस कंट्री इज रिस्पॉन्सिबल फॉर व्हाट स्टेट यू आर इन, द वे यू बिहेव, द वे यू एक्ट, द पीपल हुम यू वोट आर ऑल रिस्पॉन्सिबल फॉर व्हाट्स हैपनिंग इन दिस कंट्री।